واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين معزز حاضرین مجلس محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں پیارے بچوں یہ اللہ تعالی کی بڑی توفیق ہے کہ ذوالحجہ کے اس مبارک مہینے کے اس مبارک عشرے میں آج ہم اور آپ اللہ کے اس گھر میں دین کی کچھ باتوں کو سننے کے لیے قرآن و سنت کی کچھ باتوں کو سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. ہمارے معاشرے میں ذوالحجہ کے اس مہینے کو وہ اہمیت نہیں دی جاتی جو دینی چاہیے. رمضان میں ایک ماحول ہوتا ہے عبادتوں کا, لیکن اس مہینے میں ہم صرف ایک چیز جانتے ہیں, بقرعید کا دن آئے گا, عید الاضحیٰ کا دن آئے گا, ہمیں قربانی کرنی ہے. اس مہینے کو بس ہم قربانی کے نام سے جانتے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ یہ مہینہ ان چار مہینوں میں سے ایک ہے جنہیں شریعت میں حرام مہینہ کہا گیا ہے, حرمت والا مہینہ, احترام والا مہینہ. محرم, یہ ذوالحجہ, اس کے پہلے والا مہینہ ذوالقعدہ اور محرم, یہ تین مہینے کنٹینیو ہیں, لگاتار ہیں. اور ایک مہینہ ہے رجب کا جو شعبان کے پہلے آتا ہے. شریعت نے ان چار مہینوں کو حرمت والا مہینہ کہا ہے. ان چار مہینوں میں کوئی غلط کام کرنا اور غلط ہے, جیسے شراب پینا غلط ہے, مگر ظاہر ہے کہ مسجد میں شراب پینا اور بڑا گناہ ہے. گالی بکنا گندی چیز ہے, مگر مسجد میں گالی بکنا اور بڑی غلطی ہے, اور بڑا گناہ ہے. تو حرام مہینوں میں گناہ کا کام کرنا یہ اور خطرناک بات ہے. تو ذوالحجہ کا مہینہ حرام ہے, حرمت والا ہے, اور پھر اس کے جو شروع کے 10 دن ہیں ان کی تو بہت فضیلت آئی ہے. قرآن کریم کا 30واں پارہ اٹھائیے, اللہ تبارک و تعالی قسم کھاتا ہے
वल फजरी वलयालिन अश्र, कसम है फज्र की और कसम है 10 रातों की। उलमाए तफसीर लिखते हैं कि इन 10 रातों से मुराद यही जिलहिज्जा के पहले अशरे की 10 रात। ये 10 दिन इतने फजीलत वाले हैं, इतने अजमत वाले हैं, इतना ऊंचा मकाम है इनका। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू दाऊद की सही रिवायत है, मामिन अय्यामिन अल अमलु सालिहु फीहा अहब्बु इलल्लाहि मिन हादिहिल अय्याम। इन 10 दिनों के अंदर जो नेकी की जाए, उस नेकी का जो सवाब है वो किसी और नेकी का नहीं है। इन 10 दिनों में जो अमल किया जाए वो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। सहाबा ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, एक बहुत बड़ा नेकी का काम है अल्लाह की राह में जिहाद करना, तो क्या उससे भी बड़ी नेकी है इन 10 दिनों की? प्यारे नबी ने फरमाया, हां, ये 10 दिन इतने ऊंचे हैं, इतना ऊंचा मकाम है कि अल्लाह की राह में जो इंसान जिहाद करता है उससे बड़ा सवाब है इन 10 दिनों की। लेकिन हां, अगर कोई आदमी अल्लाह की राह में अपनी जान और माल लेकर के गया और वापस कुछ नहीं लेकर के लौटा, यानी शहीद हो गया अल्लाह की राह में, उसका मकाम ज्यादा ऊंचा है। वरना इन 10 दिनों का मकाम, इन 10 दिनों की नेकी का मकाम अल्लाह की राह में जिहाद से भी बड़ा है। क्यों इतना ऊंचा मकाम है इन 10 दिनों का? एक सवाल पैदा होता है, इन 10 दिनों का इतना ऊंचा मकाम क्यों? उलमा कहते हैं कि बड़ी बड़ी तमाम इबादतें इन 10 दिनों में इकट्ठा होती हैं, वो साल के किसी और दिन में इकट्ठा नहीं होती। भाई, इन 10 दिनों में रोजा भी रखा जाता है, अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, अबू दाऊद की सही रिवायत है, हजरत उम्मे सलमा कहती हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1 तारीख से लेकर के 9 तारीख तक कंटिन्यू रोजा रखते थे। हमारे यहां ये सुन्नत भुला दी गई, और लोगों से शिकवा नहीं, हम तो अपने लोगों से शिकवा करेंगे भी, हमें तो सुन्नतें याद होनी चाहिए। 1 जिलहिज्जा से लेकर 9 जिलहिज्जा तक कंटिन्यू रोजा रखो, ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है। फिर इन 10 दिनों में यौमुन नहर है, एक तरफ कुर्बानी हो रही है, दूसरी तरफ मीना में कंकरी मारी जा रही है, हज हो रहा है, हज के अरकान हो रहे, हज हो रहा है। भाई, साल के 359 दिन आप मीना में कंकरी मारते रहे, आपका हज नहीं हो सकता। ये ईद उल अजहा के दिन आपको कंकरी मारनी, तब आपका हज होगा। जाहिर है कि वो 10 जिलहिज्जा की तारीख इन 10 दिनों में शामिल है। इन्हीं 10 दिनों में यौम अरफा है, जिलहिज्जा की 9 तारीख है, जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला साल भर में अपने बंदों को किसी और दिन उतना माफ नहीं करता है जितना 9 जिलहिज्जा को अरफा के दिन माफ करता है। तो ये 10 दिन, इनकी बड़ी ऊंची शान है मेरे भाई। हमारे यहां ये 10 दिन ऐसे ही आते हैं, गुजर जाते हैं, कोई नाम भी नहीं लेता। इन 10 दिनों में सहाबे किराम बाजारों में तकबीर के कलमात पढ़ते थे। बुखारी की रिवायत, हजरत अबू हुरैरा और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला नु बाजारों में बुलंद आवाज में अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह ये तकबीर पढ़ते थे। मुस्नद अहमद की रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इन 10 दिनों में कसरत से अल्लाह की तस्बीह बयान करो, कसरत से अल्लाह का नाम लो, अल्लाह की बड़ाई बयान करो। तो अफसोस है इस बात का कि रमजान का तो थोड़ा बहुत हम लिहाज रखते हैं, इस अशरे जिलहिज्जा की हमारे यहां कोई अहमियत नहीं। खास तौर से 9 तारीख का जो रोजा है, अरफा का रोजा, किसी और रोजे की वो फजीलत नहीं जो अरफा के दिन की फजीलत। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है कि सियामु यौम अरफा,
احتسب على الله ان يكفر التي ان يكفر السنه التي قبله والسنه التي بعدها, کہ عرفہ کے دن کے روزے سے ایک سال آگے کے اور ایک سال پہلے کے گناہ معاف ہو جائے. ایک دن کا روزہ رکھنا ہے, 15 گھنٹے 16 گھنٹے آپ کو بھوکے پیاسا رہنا ہے, 2 سال کے گناہوں کا کفارہ یہ ایک دن کا روزہ بنتا ہے. اللہ تعالیٰ نواز رہا ہے, دے رہا ہے, ہم لینے کو تیار نہیں ہے میرے بھائی, ہم اپنے گناہوں کو معاف کروانے کے لیے تیار. پھر 10 تاریخ آتی ہے, 10 تاریخ کو ہم قربانی کرتے ہیں. ذلحجہ کا چاند نکلنے کے بعد جب قربانی کا لفظ بولا جائے تو ہم سمجھتے ہیں قربانی کا مطلب جانور کے گلے پر چھری چلانا, ظاہر ہے وہ بھی قربانی کا ایک مطلب تو ہے, مگر یہ قربانی کا ایک لمیٹیڈ مطلب ہے. یہ ذلحجہ کے پروسپیکٹس میں, اس کے پس منظر میں, اس کے بیک گراؤنڈ میں یہ قربانی کا لفظ تو ٹھیک ہے, جانور کے گلے پر اللہ کا نام لے کے چھری چلانے کو کہتے ہیں قربانی, مگر حقیقت میں قربانی کچھ اور چیز ہے. قربانی کا تعلق محبت سے ہے. آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کے لیے قربانی بھی دیتا ہے, اور اسی لیے اللہ جس سے محبت کرتا ہے اللہ اسے اتنا ہی آزماتا ہے. یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, حدیث پاک ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ترمذی کی روایت ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان عظم الجزاء مع عظم البلاء, جتنی بڑی آزمائش ہے اتنا بڑا بدلہ ہے, جتنا بڑا امتحان ہے اتنا بڑا ریوارڈ ہے, اتنا بڑا انعام ہے اللہ کی طرف سے. اور حدیث پاک کا اگلا ٹکڑا سماعت فرمائیے, اللہ کے نبی کہتے ہیں وَإِنَّ اللَّهَ اِذَا أَحَبَّ قَوْمًا اِبْتَلَاهُمْ, اللہ تبارک و تعالی جب کسی سے محبت کرتا ہے اسے آزماتا ہے. ہمارا تو الٹا حال ہے, ہمیں اللہ آزماتا ہے ہم ناراض ہو جاتے ہیں, بھئی ہمارا بیٹا کیوں چلا گیا, ہماری ماں کیوں چلی گئی, ہمارا بچہ کیوں چلا گیا, ہمارا بھائی کیوں چلا گیا, ہمارا مال کیوں کھو گیا, ہمارا نقصان کیوں ہو گیا, ہم بیمار کیوں ہو گئے. اللہ جس سے محبت کرتا ہے اسے آزماتا ہے. فمن رضی فلہ الرضا ومن سخط فلہ السخط, اللہ امتحان لے لے اور اللہ کے امتحان پہ جو راضی ہے اللہ اس سے راضی ہے, اور اللہ امتحان لے لے جو ناراض ہو گیا اللہ اس سے ناراض ہے. تو میرے بھائی پورے دین کا نام قربانی ہے. آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں, اگر ایمان والے ہیں تو محبت تو کریں گے اللہ سے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والا سب سے زیادہ اگر کسی سے محبت کرتا ہے تو اللہ سے کرتا ہے. اگر اللہ سے محبت ہے تو اللہ کے دین کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے قربانی کا جذبہ بھی آپ کے دل میں ہونا چاہیے. قربانی پیسے کی بھی ہوتی ہے, قربانی جسم کی بھی ہوتی ہے, قربانی ٹائم کی بھی ہوتی ہے, قربانی اپنی صلاحیت اور ٹیلنٹ کی بھی ہوتی ہے. بھائی صحابہ کرام میں سب پیسے والے لوگ تو نہیں تھے, غریب ہیں, مزدور ہیں, مگر دین کے لیے قربانی کا جذبہ ہے. غزوہ تبوک کا موقع ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان اعلان کرتے ہیں کہ اے میرے صحابہ, ہمیں ایک ایسے دشمن سے لڑنے جانا ہے جو اس وقت کا سپر پاور ہے, اور ہمیں مدینے میں لڑائی نہیں کرنی ہے, مدینہ سے 700 کلومیٹر چل کے جانا ہے, تبوک جانا ہے. مئی اور جون کا مہینہ تھا, کھجوروں کے پکنے کا ٹائم تھا, گرمی بے تحاشا تھی, سفر لمبا ہے, سواری کی قلت ہے, پیسے کی قلت ہے. اللہ کے پیارے نبی صحابہ سے اپیل کرتے ہیں, اعلان کرتے ہیں, نہیں ہے وہ کہاں سے لا کے دیں, جذبہ ہے ان کے اندر قربانی کا. تو کچھ صحابہ ایسے تھے جو دن میں محنت مزدوری کرتے تھے, اپنے بال بچوں کا پیٹ بھرتے تھے, تو ان لوگوں نے غزوہ تبوک کے لیے نائٹ شفٹ میں کام کیا, رات میں کام کیا, اور صبح کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مٹھی جو لے کر کے آئے کہ یا رسول اللہ میں غریب آدمی ہوں, مزدور آدمی ہوں, آپ نے کل مسجد میں اعلان کیا تھا
तबूक की के लश्कर के लिए ये मेरा छोटा सा ताऊन आप कबूल फरमाए। मुनाफिकीन भी बैठे हुए थे, मुनाफिकीन ने मजाक उड़ाया, देखो इनका देखो, इन हजरत का देखो, इन जनाब का देखो, ये एक मुट्ठी जौ लेकर के आए हैं इस्लाम की खिदमत करने के लिए, इस्लाम की मदद करने के लिए। मुनाफिकीन ने मजाक उड़ाया, मेरे रब ने कुरान में उन मुनाफिकीन का मजाक उड़ाया, मेरे रब ने कुरान में उन गरीब और मजदूर सहाबा का जिक्र किया कि उनके उस एक मुट्ठी जौ को मत देखो, उनके जज्बे को देखो, उनके दिल को देखो, उनके कलेजे को देखो, उनके दिल में दीन के लिए कुर्बानी का जो जज्बा है वो देखो। उसमें कुछ सहाबा ऐसे भी थे जो अल्लाह के रसूल के साथ इस गजबे में जाना चाहते थे, सवारी का इंतजाम नहीं था लेकिन जाना चाहते थे। अल्लाह के रसूल के पास आए, या रसूल अल्लाह मैं आपके साथ इस गजबे में जाना चाहता हूं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, सवारी है तुम्हारे पास, ऊंट है, घोड़ा है? या रसूल अल्लाह मेरे पास सवारी तो नहीं है, जाना चाहता हूं आपके साथ। अल्लाह के रसूल ने कहा, मैं माजरत चाहता हूं, मेरे पास जितनी सवारी है लिमिटेड सवारी है, लिमिटेड लोग मेरे साथ जा सकते हैं, मैं माजरत चाहता हूं, आप लोग नहीं जा सकते। नबी ने वापस कर दिया, नबी ने लौटा दिया। अब वो बेचारे जो गरीब सहाबा थे, जो नबी के साथ जाना चाहते हैं, सवारी नहीं है, कमजोर हैं, अब वो नबी के पास से जब ये जवाब मिला कि आप नहीं जा सकते, तो वो पलट करके नबी के पास से जब पलट करके वापस जाने लगते हैं तो उनकी आंखों में आंसू भर जाते हैं कि ऐ अल्लाह, इतना कमजोर तूने बनाया कि आज अपने नबी के साथ जा नहीं सकते। अल्लाह ताला ने उन गरीब सहाबा के आंसुओं का जिक्र किया है कुरान के दसवें पारे के आखिर। वला قلت لا اجد ما احملكم عليه تولوا واعينهم تفيض من الدمع حزنا الا يجدوا ما ينفقون। اے میرے نبی، ذرا اپنے ان غریب صحابہ کو دیکھو جنہیں جب آپ یہ کہہ کر کے لوٹا دیتے ہیں کہ میرے پاس سواری نہیں ہے تو پلٹ کر کے وہ رونے لگتے ہیں، انہیں غم ہے، انہیں افسوس ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں کچھ خرچ نہیں کر سکتے، اللہ کے دین کے لیے کچھ کر نہیں سکتے۔ तो भाइयों, कुर्बानी को इतना लिमिटेड मत करो। जानवर की गर्दन पे छुरी चलाना यकीनन कुर्बानी है, मगर वो सिर्फ एक अलामत है। कुर्बानी बस एक अलामत है, कुर्बानी दरअसल हमें ये सबक देती है कि अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए, जब जब जो जो कुर्बान करने की जरूरत पड़े तो कुर्बान करने के लिए रेडी रहो, तैयार। अभी इंशाल्लाह पूरी तकरीर सुनेंगे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बारे में। भाई इब्राहिम की जिंदगी क्या है? कुर्बानी ही कुर्बानी है। बाप ने घर से निकाल दिया, तैयार हो गए निकलने के। कौम के लोग आग में डाल रहे हैं, माथे पर कोई शिकन नहीं है। बुढ़ापे में बच्चा पैदा हुआ, अल्लाह ने हुक्म दिया जाओ मक्का में छोड़ के चले आओ, छोड़ के चले आए। बेटा जवान हुआ, अल्लाह ने कहा मेरी राह में कुर्बान कर दो, तैयार हो गए छुरी लेकर। तो इब्राहिम और कुर्बानी ये लाजिम और मलजूम है। जब जब कुर्बानी का नाम लिया जाए तब इब्राहिम याद आते हैं, और इब्राहिम का नाम लिया जाए तो कुर्बानी याद आती है। और इसीलिए इब्राहिम को वो मकाम मिला जो अल्लाह अपने बंदों में जल्दी किसी को देता नहीं है। वत्तखज अल्लाह इब्राहिम खलीला, अल्लाह इब्राहिम अल्लाह के खलील है। जानते खलील किसको कहते हैं? खलील का उर्दू में हम लोग तर्जमा, सिंपल तर्जमा करते हैं, दोस्त को कहते हैं। नहीं भाई, खलील दोस्त को नहीं कहते, दोस्त से बहुत ऊपर की चीज होती है खलील। खलील उसको कहते हैं जिससे हमारा गहरा ताल्लुक हो। इब्राहिम अल्लाह के खलील हैं। तो कुर्बानी का जज्बा और कुर्बानी की जो रूह है मेरे भाइयों, अल्लाह से मोहब्बत और अल्लाह का खौफ और अल्लाह का डर, अल्लाह का तकवा। अगर हम ये समझते हैं हमने 20,000 का बकरा खरीदा, अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया और हम बड़े खुश हो गए, चलो भाई हमने कुर्बानी का हक अदा कर दिया, जी नहीं। आपने जानवर कुर्बान किया है,
गोश्त आप खाएंगे, चमड़ा कहीं जाएगा, हड्डी कहीं जाएगी? अल्लाह के यहां आपके बकरे की जसामत और आपके बकरे का साइज और उसका रेट थोड़ी देखा जा रहा है, अल्लाह के यहां आपके दिल का जज्बा देखा जा रहा है। लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम। अल्लाह के यहां तुम्हारे दिल का तकवा पहुंचता है। जानते हो दुनिया में सबसे पहली कुर्बानी किसने पेश की थी? अल्लाह ताला ने बड़े नपे तुले अल्फाज में दुनिया की सबसे पहली कुर्बानी का वाकया सूरह मायदा के अंदर बयान किया है। वत्लु अलैहिम नबा बनी आदम وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ। اے نبی ان کے سامنے بیان کر دیجئے آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ۔ قرآن حکیم نے دو بیٹوں کا نام بھی نہیں بتایا۔ علماء تفسیر لکھتے ایک کا نام حابیل تھا، ایک کا نام قابل تھا۔ ایک بھائی کی قربانی قبول ہوئی، دوسرے بھائی کی قبول نہیں ہوئی۔ तो काबिल जिसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई उसने हाबिल से कहा मैं तुझे कत्ल कर दूंगा, मैं तुझे मार डालूंगा। तो उस पर जवाब में हाबिल ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, قال انما يتقبل الله من المتقين। कहा मेरे भाई अगर तेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई तो मेरा क्या दोष है? कुर्बानी अल्लाह तकवा के बुनियाद पर कबूल करता है, तेरी कुर्बानी में तकवा नहीं था। ये बहुत भारी बात है, बड़ी वजनदार बात है, इसको दिमाग में रखें आप। इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह कुर्बानी मुत्तकियों की कबूल करता है। जिस कुर्बानी के अंदर तकवा ना हो, जिस कुर्बानी के अंदर दिखावा हो, नुमाइश हो, फॉर्मेलिटी हो, वो कुर्बानी अल्लाह के यहां कबूल होने वाली नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों 10 ज़िलहिज्जा को जब आप अपने जानवर की गर्दन पे छुरी चलाएं तो कुरान हकीम की उस आयत को जरूर याद रखें, कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरी कुर्बानी, मेरी नमाज, मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह के लिए। तो उसी कुर्बानी के ताल्लुक से मैं चाहता हूं कि चंद अहम मसाइल आपके सामने बयान कर दूं। कुर्बानी का सबसे पहला मसला यह याद रखें कि अगर आपने कुर्बानी का इरादा कर लिया है तो ज़िलहिज्जा का चांद निकलने से लेकर के कुर्बानी करने तक आपको अपने बाल और नाखून नहीं काटने, और यह हुक्म कंपलसरी है। अल्लाह के नबी ने मना किया है, नबी मना कर दे चीज हराम हो जाती है, नबी हुक्म दे दे चीज फर्ज हो जाती है। नबी ने मना किया, फल युमसिक अनशारही वाजपारही, जो कुर्बानी का इरादा करे वो अपने बाल और नाखून ना काटे। अब एक मसला यह पैदा होता है, घर में बाप है, कुर्बानी तो बाप की तरफ से हो रही है, तो क्या घर में जितने बेटे हैं, जितने पोते हैं, जितनी बहुएं हैं, क्या उनके लिए भी कंपलसरी है कि बाल और नाखून ना काटें? जी नहीं। नबी ने कहा जो कुर्बानी का इरादा करे, असल में जिसके माल से कुर्बानी हो रही है ये उसके लिए हुक्म है। सवाब में सब शामिल हो रहे हैं, भाई आदमी छुरी चला रहा है, दुआ पढ़ रहा है, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी व मिन अहले बैती, ऐ अल्लाह मेरी तरफ से मेरे घर वालों की तरफ से कबूल फरमा, तो शामिल तो पूरे घर वालों को कर रहा है। नबी ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी कुर्बानी में पूरे घर वालों को शामिल किया, मगर नबी से कोई ऐसी हदीस नहीं मिलती कि आपने हजरत फातिमा से कहा हो, आपने हजरत रुकैया से कहा हो, आपने हजरत ज़ैनब से कहा हो कि देखो तुम अपने बाल और नाखून मत काटना। तो ये हुक्म कंपलसरी उनके लिए है जो कुर्बानी करने वाले। उसके बाद अब एक सवाल यह है, कुर्बानी का मकसद क्या है? कुर्बानी के पीछे लॉजिक क्या है? क्यों हम कुर्बानी करते हैं? भाई 10,000 की हम का जानवर खरीद के लाते हैं, 10,000 अल्लाह की राह में सदका कर दें, 10,000 में कोई हॉस्पिटल बनवा दें। आज इस दौर में यह भी कहा जाता है भाई कुर्बानी बिला वजह जीव हत्या हो रही है, जानवरों को मारा जा रहा है, वो काम भाई अल्लाह को राजी करना है ना, कोई किसी और जगह लगा तो। भाई दुनिया में तो हम ऐसा नहीं करते। हमें स्कूटर लेनी है, जरूरत है हमें स्कूटर की, और हमारे मोहल्ले में कोई गरीब है, तो हम ये तो नहीं करते कि भाई हम स्कूटर ना लेकर के वो पैसा गरीब को दे दें। भाई हमको स्कूटर की जरूरत है, गरीब की मदद भी करेंगे, स्कूटर की हमें जरूरत, हम स्कूटर भी लेंगे। दुनिया में हम ये उसूल अप्लाई नहीं करते कि भाई ये काम
हमारे लिए जरूरी है, इसको छोड़ के ये काम कर लो। अल्लाह ने कहा कुर्बानी करो तो कुर्बानी की जगह कुर्बानी ही चलेगी, कोई और अमल नहीं चलेगा। 10,000 का जो बकरा अल्लाह की राह में आप कुर्बान कर रहे हैं, उस 10,000 की जगह आप 1,00,000 रुपया सदका कर दें, उस 1,00,000 रुपये में आपको उस 10,000 के बकरे की कुर्बानी का सवाब नहीं मिलेगा। इसको दिमाग में रखें आप, कुर्बानी का हुक्म है तो कुर्बानी ही करनी है। अब मकसद क्या है कुर्बानी का? तो कुर्बानी का जो सबसे बड़ा मकसद है, भाई अल्लाह ताला ने हमारे लिए इन जानवरों को हलाल किया है, ये बकरी बकरा, ये गाय बैल, ये ऊंट ऊंटनी, ये भेड़ भेड़ा, ये दुम्बा दुम्बी, ये हमारे लिए अल्लाह ने बनाए हैं, ये हमारी खुराक है, ये हमारी गिज़ा है, इन्हें अल्लाह ने हमारे फायदे के लिए बनाया है। तो अल्लाह ने साल में 4 दिन ऐसे बनाए कि इन जानवरों पर अल्लाह का नाम लेके इन जानवरों की कुर्बानी करो, ताकि ये मैसेज जाए कि अल्लाह ने इतनी बड़ी गिज़ा, इतनी बड़ी नेमत हम दी है, हम साल में 4 दिन इन जानवरों पर अल्लाह का नाम लेकर के इनकी कुर्बानी करके अल्लाह का शुक्र अदा करते, इन बहीमतुल अनाम के ऊपर, इन जानवरों पर अल्लाह का शुक्र अदा करने का एक तरीका ये कुर्बानी है। और कुर्बानी का एक दूसरा मकसद ये है, गरीब लोग हैं जिनके घरों में महीने में किसी दिन गोश्त बन जाए तो बेचारे बड़े खुश नसीब अपने आप को मानते। कभी आप मुर्गे की दुकान पर जाएं, मुर्गे वाले आपको जब मुर्गे का गोश्त देते हैं तो आपने देखा होगा उसके पैरों को काट काट के वो किनारे अलग रख देते हैं, उसकी कलेजियों को निकाल के वो अलग रख देते हैं। आपको क्या समझ में आता है, क्या वो पैर जो होते हैं, वो कलेजियां होती, क्या वो डस्टबिन में डाली जाती? जी नहीं, उनको भी खरीदने वाले होते हैं। कुछ ऐसे गरीब लोग होते हैं जो बेचारे इतनी ताकत नहीं रखते कि वो चिकन खरीद सकें, तो वो जाते हैं महीने में जिस दिन उनको गुंजाइश बनती है, वो उस चिकन के, उस मुर्गे के पैर लेकर के अपने घर में आते हैं। उनके बच्चे इसी में खुश हो जाते हैं कि आज हमारे घर में चिकन के पाए बने हैं, चिकन के गोश्त के पैर बने हैं। उन गरीबों के घर में भी साल के कुछ अय्याम ऐसे हों कि बेहतरीन गोश्त उनके घर में पहुंचे, उनके बच्चे भी शौक से गोश्त खाएं। यह है कुर्बानी का एक मकसद। एक मकसद कुर्बानी का यह भी है कि साल में कुछ अय्याम ऐसे हों जब आपके घर में गोश्त बने और आपके अहल वयाल पर कोई पाबंदी ना हो कि भाई 4 बोटी खा लिया, चलो बस करो, सबको खाना है, भाई गोश्त की फरावानी है, खाओ कितना खा सकते हो। अब तो माशा अल्लाह खाने वाले पूरी पूरी रान खा जाते हैं, खाने के शौकीन लोग। तो साल में कुछ अय्याम ऐसे हों जिनमें खाने पर अपने घर वालों को कुशादा कर दिया जाए कि भाई खा सकते हो, कितना खाओ, यह भी कुर्बानी का एक मकसद। और कुर्बानी हमारे बाप इब्राहिम की सुन्नत की यादगार है। हजारों साल पहले जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर अपने बेटे इस्माइल की गर्दन पे छुरी चलाई थी, लेकिन अल्लाह ताला ने इस्माइल को बचा लिया और अल्लाह ने कहा कि हमें आपके बेटे को ज़बह नहीं करवाना था, हमें आपके दिल का तकवा देखना था। उस कुर्बानी में हजरत इब्राहिम की जो छुरी चली वो एक दुम्बे, एक मेढे की गर्दन पे चली। उस कुर्बानी की यादगार है हमारी ये कुर्बानी। तो ये कुर्बानी का मकसद है। कुर्बानी का हुक्म किसके लिए है? क्या कुर्बानी का जकात से कोई ताल्लुक है, जकात से कोई अटैचमेंट है? जो साहिबे निसाब हो वो कुर्बानी करे, शरीयत की रोशनी में कुर्बानी का जकात से कोई ताल्लुक नहीं। अगर आपके पास इतनी ताकत है आप कुर्बानी का जानवर खरीद सकते हैं, आप कुर्बानी कीजिए। कुर्बानी फर्ज है कि सुन्नत है? कुर्बानी फर्ज नहीं है, कुर्बानी सुन्नत है, सुन्नत मुअक्कदा है, बड़ी ताकीद है इस। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इब्ने माजा की सही रिवायत है, मन कान लहू सातुन वलम युज़ही फला यक़रबन मुसल्लाना, जिसके पास ताकत हो और वो कुर्बानी ना करे वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। ताकत के रहते हुए कुर्बानी कोई नहीं करता वो गलत कर रहा है, लेकिन फर्ज नहीं कह सकते हम, फर्ज कहने की कोई दलील नहीं है, वाजिब कहने की कोई दलील नहीं। कुर्बानी किन किन जानवरों की कर सकते हैं? अल्लाह ताला ने सूरह हज में फरमाया कि कुर्बानी वले कुल उम्मतिन जालना मनसकन लियज़कुरु स्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम,
कुर्बानी सिर्फ उन्हीं जानवरों की होगी जिनको बहीमतुल अनाम कहा जाता है। अब ये बहीमतुल अनाम कौन से जानवर हैं? सूरह अनाम की आयत नंबर 143 और 144 में अल्लाह ने फरमाया कि 8 जानवर हैं बहीमतुल अनाम, मिनल माजिसनैन व मिनल दानिसनैन, भेड़ का जोड़ा, बकरे का जोड़ा, व मिनल इबिलिसनैन व मिनल बकरिसनैन, ऊंट का जोड़ा और गाय का जोड़ा। ये टोटल 8 जानवर हैं जिनकी कुर्बानी कुरान सुन्नत से साबित थे। कुर्बानी के जानवर में एक कंडीशन और है कि वो दता होना चाहिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है, ला तस्बहु इल्ला मुसिन्नतन, कुर्बानी उसी जानवर की करो जो दता हो, जिसने दूध के दांत तोड़ दिए हो, दो दांत उसको सामने के निकल आए। हां, भेड़ का अगर बच्चा है तो अल्लाह के रसूल ने इजाजत दी है कि वो जजा हो, यानी 1 साल के अंदर का हो और 6 महीने का ऊपर हो, तो वो उदंत हो, तब भी उसकी कुर्बानी हो जाएगी, कोई हर्ज की बात। कुर्बानी के जानवरों में 4 ऐब ऐसे हैं जो नहीं चलेंगे। हजरते बरा इब्ने आजिब रजी अल्लाह तआला नो कहते हैं, अल्लाह के नबी ने इशारा करके फरमाया कि 4 जानवर ऐसे हैं जिनकी कुर्बानी नहीं चलेगी। अल औरा उबयनुन अबरहा, जानवर एक आंख का काना हो, एक आंख का काना हो और बिल्कुल सही लग रहा हो कि हां इसकी एक आंख खराब है, ऐसे जानवर की कुर्बानी नहीं कर सकते। वल अर्जा उबयनुन ज़िलहा, और जानवर लंगड़ा हो, एक पैर उसका काम ना कर रहा हो और बिल्कुल साफ पता लग रहा हो कि इसका एक पैर काम नहीं कर रहा है, और बीमार हो, और ऐसा बीमार हो कि उसकी बीमारी बिल्कुल पता लग रही हो, बिल्कुल बीमार रही है, और वल कसीर उल्लतीला तुनकी, इतना कमजोर हो, मरियल हो कि उसके अंदर कुछ हो ही ना, बस हड्डी चमड़ा हो, ऐसे जानवर की कुर्बानी भी दुरुस्त नहीं। तो ये 4 बड़े बड़े ऐब हैं, छोटा मोटा कोई ऐब हो तो कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन कुर्बानी का जानवर खरीदते वक्त सहाबे किराम बड़ी देखभाल करते थे, बहुत एहतियात करते थे, जानबूझ करके कोई ऐबदार जानवर ना खरीदा जाए। कुर्बानी कब से कब तक कर सकते हैं? ईद उल अजहा की नमाज के पहले अगर आपने कुर्बानी की, आपकी कुर्बानी नहीं अदा हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल अजहा के दिन नमाज पढ़ा के फारिग हुए, आपने एक सहाबी को देखा कि उन्होंने अपने जानवर की कुर्बानी पहले ही कर ली, हजरत अबू बुरदा इब्ने नियार। तो अल्लाह के रसूल ने कहा, ये तुमने क्या कर दिया? कहा, अल्लाह के रसूल, मैंने तो पहले ही कुर्बानी कर दी। आपने फरमाया, तिल कशात लहमी, कुर्बानी का सवाब नहीं मिलेगा, गोश्त मिलेगा तुम्हारे घर वालों, कुर्बानी का सवाब नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, मेरे पास बकरी का एक बच्चा है, साल भर के अंदर का है, जजा है, क्या मैं उसकी कुर्बानी कर लूं? क्योंकि मेरे पास जो जानवर था वो तो मैंने पहले काट दिया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ठीक है, तुम कर लो, लेकिन ये इजाजत मैं स्पेशली तुम्हें दे रहा हूं, किसी और को ये इजाजत नहीं है, किसी और को बकरी का जो 1 साल से कम का बच्चा हो उसको करने की इजाजत नहीं, औरों के लिए शर्त यही है कि दता हो, तुम इस जजा की कुर्बानी कर सकते। तो कुर्बानी बकरीद के दिन ईद उल अजहा की नमाज के बाद से स्टार्ट होगी। कब तक कर सकते हैं? सही इब्ने हिब्बान की रिवायत है, कुल्लु अय्याम तशरीक ज़बहुन, अय्याम तशरीक सब के सब कुर्बानी के दिन हैं। अय्याम तशरीक 11, 12, 13 ज़िलहिज्जा को कहते हैं, लिहाजा 13 ज़िलहिज्जा को सूरज के गुरूब होने के पहले पहले कुर्बानी की जा सकती। कुर्बानी रात में भी कर सकते हैं, उसके मकरूह होने की कोई दलील नहीं, अलबत्ता दिन में करना अफजल। कुर्बानी बकरीद के दिन करना अफजल है, गुंजाइश है 13 ज़िलहिज्जा तक करने। कुर्बानी के गोश्त को कितना खाया जाए, कितना बांटा जाए, शरीयत ने कोई पाबंदी नहीं लगाई, आपकी अपनी मर्जी है, पूरा खा ले, पूरा बांट दे, पूरा रिश्तेदारों को खिला दे। बाज अहले इल्म ने कहा कि कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से कर लिए जाएं, एक हिस्सा खुद खाया जाए, एक हिस्सा रिश्तेदारों को खिलाया जाए, एक हिस्सा गुरबा को दिया जाए। चूंकि इसकी कोई दलील नहीं है, लिहाजा ना तो ये जरूरी है और ना इसको करने में कोई हर्ज की बात। कुर्बानी के गोश्त में से कसाब को कोई उजरत नहीं दी जाएगी, कसाब को उसकी उजरत पैसे की शक्ल में आप देंगे, गोश्त आप बतौर गिफ्ट दे सकते हैं, बतौर तोहफा दे सकते हैं, लेकिन उजरत के तौर पे कसाब को, कसाई को आप गोश्त नहीं दे सकते। कुर्बानी का गोश्त क्या गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है? अगर कोई गैर मुस्लिम ऐसा है जो मोतदिल है, मुतासिब नहीं है, मुसलमानों से बैर नहीं रखता है, मुसलमानों को तकलीफ नहीं पहुंचाता है, इंसाफ पसंद है, सीधा साधा है, आपका पड़ोसी है, आपका ताल्लुक वाला है, बेशक आप उसको गोश्त दे सकते हैं। लेकिन हाँ, जिसके बारे में यह पता हो कि वो गोश्त के साथ शराब नोशी करता है, ऐसे गैर मुस्लिम को आप गोश्त नहीं दे।
तो मेरे भाइयों, कुर्बानी के ताल्लुक से ये चंद अहम मसाइल हैं। ज़बह करते वक्त कौन सी दुआ पढ़ी जाए? बिस्मिल्लाह। इतना सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ लें तब भी आपकी कुर्बानी हो जाए। बिस्मिल्लाह के साथ अल्लाहु अकबर या वल्लाहु अकबर, ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है कि बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर या बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ के जानवर को बाएं करवट लेटा करके उसका चेहरा या उसके चारों पैर किबला की तरफ करके उसको ज़बह किया जाए। बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर या बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ के आप ज़बह कर दें। उसके आगे अगर आप चाहें तो ये दुआ पढ़ लें, अगर आप वो कुर्बानी अपने और अपने घर वालों की तरफ से कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी व मिन अहले बैती, ऐ अल्लाह ये कुर्बानी मेरी तरफ से और मेरे घर वालों की तरफ से कबूल फरमा ले। क्या मुर्दों की तरफ से कुर्बानी कर सकते हैं? अलग से मुर्दे की तरफ से कुर्बानी करने का सबूत नहीं मिलता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी मुर्दे की तरफ से कुर्बानी नहीं की है। अलबत्ता आप जो कुर्बानी कर रहे हैं उसमें आप अपने मुर्दा रिश्तेदारों को, अपने मरहूम बाप को, अपने मरहूम अपनी मरहूम वालिदा को, अपनी मरहूम बीवी को, अपने मरहूम शौहर को आप उस कुर्बानी के सवाब में शामिल कर सकते हैं। अलग से उसके नाम से जानवर लाके ज़बह करना ये साबित नहीं। एक छोटे जानवर की कुर्बानी, एक बकरे की, एक भेड़ा की, एक दुम्बा की, पूरे घर वालों की तरफ से काफी है। हजरत अबू अय्यूब अंसारी की सही रिवायत है तिर्मिजी की, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल के जमाने में एक जानवर की कुर्बानी पूरे घर वालों की तरफ से हो जाती है। बड़े जानवर में, गाय बैल वगैरह में और ऊंट में कई लोग हिस्सा ले सकते हैं। बैल वगैरह में 7 लोग और ऊंट में 10 लोग हिस्सा ले सकते हैं, अल्लाह के रसूल से इसका सबूत मिलता है। लेकिन ये मैक्सिमम है, अगर 2 लोग मिलकर के कुर्बानी कर लें, 4 लोग मिलकर कर लें, कोई हरज की बात नहीं। ये कुर्बानी के ताल्लुक से चंद अहकाम मसाइल, अहम अहकाम मसाइल थे जो मैंने आपके सामने बयान किए। अल्लाह से हम दुआ करते हैं रब्बुल आलमीन हमें सुन्नत के मुताबिक कुर्बानी करने की तौफीक अता फरमा, हमारी कुर्बानियों को कबूल फरमा, हमारी इबादतों में जो कमी रह जाए, जो कोताही रह जाए, परवरदिगार अपने फजल करम से उसको माफ़ फरमा। रब्बुल आलमीन हमारी हर इबादत में, हर काम में इखलास पैदा फरमा। रब्बुल आलमीन हमें से जो बीमार हैं उनको शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। जो रोजी रोटी से, कारोबार से परेशान हैं, रब्बुल आलमीन उनके रोजगार में बरकत अता फरमा, उनको हलाल रिस्क मुहैया फरमा। अल्लाह हर किस्म की वबा से हम सबकी हिफाजत फरमा, हमें जब तक दुनिया में जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा रखे, और खात्मा हम सबका ईमान पर हो। वो आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल।